हे गाइस, तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप फनी बैकग्राउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ गाइज, वो भी बिल्कुल कॉपीराइट फ्री। जी हाँ गाइज, मैं आपको ऐसा फनी साउंड इफेक्ट बताने वाला हूं और वहां से आप अगर डाउनलोड करेंगे तो वहां पे बहुत सारे फनी साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे आपको। और गाइज, कभी भी गारंटी के साथ मैं कह सकता हूं कि कभी भी आपको कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। जी हाँ गाइज, और गाइज वहां से आप बहुत ही इंटरेस्टिंग बहुत सारे यानी कि साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। फनी साउंड इफेक्ट ही नहीं बल्कि बहुत सारे साउंड इफेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ गाइज, तो गाइज आपको कोई भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है तो वहां से आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं, जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए गाइज, चलते हैं हम अपने फोन के स्क्रीन पर और आपको बताते हैं कि कहां से डाउनलोड करना है। लेकिन गाइज, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जान लीजिए, मेरा नाम है अंशु कुमार और मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना, क्योंकि गाइज इसमें कोई भी आपको प्राइस नहीं लगता, फ्री ऑफ कॉस्ट है, जरूर कर लेना। तो चलिए गाइज, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज आ गए हम अपने फ़ोन के स्क्रीन पर। तो सिंपली गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रोम में चले जाना है। यहाँ जाने के बाद सिंपली आपको अपने यूट्यूब चैनल को लॉगिन कर लेना है और उसके बाद उसको क्या करना है, डेस्कटॉप साइड में ओपन कर लेना है। उसके बाद क्या करना है कि चैनल के लोगो पे सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद योर चैनल पे चले जाना है। जैसे ही योर चैनल पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो कस्टमाइज चैनल के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे जैसे ही आप वाईट स्टूडियो में रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो गाइज आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो गाइज यहाँ पे आपको क्या करना है कि लाइब्रेरी का जो एक ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से आप बैकग्राउंड म्यूजिक भी ले सकते हैं और साउंड इफेक्ट भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाते हैं। तो गाइज यहाँ से आप सुन भी सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। और यहाँ पे सर्च का भी ऑप्शन मिल जाता है और सिंपली आपको जो भी सर्च करना हो यहाँ पे सर्च करके आप ढूंढ सकते हैं और सिंपली उसे यहाँ से सुन करके आपको पसंद आए फिर डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस डाउनलोड किस तरह करना है, तो यहाँ पे सिंपली क्या करना है, आपको यहाँ पे कोई भी जो भी आपको पसंद हो सिंपली, तो सबसे पहले उस पर आपको क्लिक कर देना है। मान लीजिए मुझे ये डाउनलोड करना है तो सिंपली मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह स्क्रॉल करना है। इधर यहाँ पे आपको डाउनलोड का एक ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, क्लिक करेंगे और सिंपली ये जो होगा आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा और सिंपली आप इसे यूज कर सकते हैं अपने वीडियो में। तो ये गाइज इस तरह आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं अपने किसी भी वीडियो में और गाइज कभी भी आपको कॉपीराइट नहीं आएगा। या फिर गाइज चाहे तो आप यूट्यूब से भी डाउनलोड कर सकते हैं क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस में करके। जी हाँ गाइज, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं साउंड इफेक्ट को। बट गाइज मैं रिकमेंड करूँगा कि आप यूट्यूब लाइब्रेरी से ही यूज करें। जी हाँ गाइज, क्योंकि वो यूट्यूब खुद कहता है यूज करने के लिए और वो यूज करने से कभी भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। जी हाँ गाइज, तो गाइज उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो गाइस ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक जरूर कर देना। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो जय हिंद, वंदे मातरम, टाटा बाय बाय।